चंगू मंगू मेरे पास एक आइडिया है, तुम दोनों बेहोश होने का नाटक करो। चंपा ओ चंपा, अब इसे क्या हो गया? चंपा ये देखो इन दोनों को क्या हो गया। मुझे पता है ये दोनों नाटक कर रहे हैं। ऐसा नहीं है चंपा, ये देखो कितनी धूप है और मुझे देखो मैं भी तो सूख के पतला हो गया हूँ। हॉस्पिटल लेके चलो इन दोनों को। ठीक है लेके आओ इन दोनों को। ठीक है आ रहे हैं हम। चंपा जल्दी चलो चंपा, नहीं तो चंगू मंगू मेरे प्यारे दोस्त नहीं बच पाएंगे। और कितनी तेज चलाऊं मैं? चंगू मंगू चंपा तो गई, चलो अब हम पार्टी करते हैं। ये